अगर आपके पास सैमसंग गैलेक्सी A56, F56 या फिर M सीरीज़ का फ़ोन है, तो यहाँ पे आप सिस्टम साउंड मैनेज कैसे कर सकते हैं या फिर थीम चेंज कैसे आप कर सकते हैं। सिस्टम साउंड आपके टच साउंड या फिर वाइब्रेशन वगैरह हो जाती है, इसे मैनेज करने के लिए आपको सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाना है। स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है, क्लिक कर लेंगे। यहाँ से सिस्टम साउंड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जितने भी आपके सिस्टम की तरफ से साउंड होते हैं, जैसे कि टच साउंड आपका जो भी आप ऐसे बैक करते हैं तो आपकी इस टाइप से साउंड आता है, इसे आप ऑफ कर सकते हैं। डायलिंग कीपैड जो भी नंबर डायलिंग आपका साउंड होता है, यहाँ से आप ऑफ कर लेंगे। सैमसंग कीबोर्ड भी ऑफ कर सकते हैं। चार्जिंग आप यहाँ से ऑन रख सकते हैं, चार्जिंग इंपॉर्टेंट होती है। इसके बाद स्क्रीन लॉक अनलॉक का साउंड आप यहाँ से ऑफ कर लेंगे। जो भी आप फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं वो आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं, क्योंकि बार बार साउंड आता है तो वो इरिटेटिंग हो जाता है। यहाँ से चार्जिंग आप ऑन रख सकते हैं। सिस्टम साउंड वॉल्यूम को आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, कितनी वॉल्यूम आपको यहाँ पे चाहिए। इसके बाद सिस्टम साउंड थीम के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसकी थीम चेंज कर सकते हैं। फिलहाल ये गैलेक्सी पे सेट है, आप यहाँ पे काम, फन एंड रेट्रो पे क्लिक कर सकते हैं, तो इस टाइप से आपका साउंड थीम चेंज हो जाता है। इसके बाद वाइब्रेशन पे जाके भी आप यहाँ से वाइब्रेशन मैनेज कर सकते हैं, यहाँ से ऑफ कर लेंगे वाइब्रेशन चाहे तो, या फिर ऑन कर सकते हैं। इस टाइप से आप अपनी सेटिंग कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।